एक छोटा सा रैबिट जंगल के कोने में अकेला रहता था। सब उसका मजाक उड़ाते थे क्योंकि उसके एक कान में छोटी सी कमी थी। एक दिन एक बंदर पेड़ से गिरकर चोट खा बैठा। सब जंगल के जानवर हंस रहे थे, लेकिन रैबिट ने आगे बढ़कर उसकी मदद की। रैबिट ने अपना छोटा सा कपड़ा फाड़ कर उसकी चोट बंधी। बंदर हैरान था, तुमने मेरी मदद क्यों की? रैबिट मुस्कुराया, जब सब पीछे हट जाते हैं वही पल सच्चे दोस्त पैदा करते हैं। उस दिन के बाद दोनों सबसे अच्छे दोस्त बन गए। एक छोटे से इंसानियत के काम ने दो तन्हा दिल जोड़ दिए।